अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। ये सिंगर 97 एंड्रॉयड सुपर डीएक्स मॉडल है और इस मॉडल का प्रॉब्लम ये है कि ये मॉडल जो है इसके जो ये स्क्रीन्स होते हैं, ये जब आप मशीन को ऑफ़ करते हैं और उसको ऑन करते हैं तो यहाँ पे कुछ निशान आते हैं जो कि ये हर मशीन के साथ ये प्रॉब्लम है। ऐसे निशान आते हैं जो इशू कोई नहीं, मतलब ये नहीं कि ये मशीन बाद में ख़राब हो जाएगी, इसकी स्क्रीन जो है वो मसला नहीं है, लेकिन ये चीज़ बताना ज़रूरी है क्योंकि ये चीज़ आपने ज़हन में रखना है। मशीन ऑन होते हुए तो पता नहीं चलता है, लेकिन जब मशीन ऑफ़ होता है तो ये चीज़ नज़र आता है। ऑन होते वक्त नज़र आता है, उसके बाद नज़र नहीं आता, जो कि ये कभी भी ख़राब नहीं होगा। ये इस वजह से कभी भी ख़राब नहीं होगा। ये जितने भी ये मॉडल्स है, इस मॉडल में ये सब के सब इसी तरह ही आते हैं। अब इसके फंक्शंस के बारे में और दागा डालने के बारे में मैं बताता हूँ। सबसे पहले आपने एक नंबर से यहाँ पे स्टार्ट करना है। मैं फ्लैश लाइट ऑन करता हूँ और एक नंबर यहाँ से आपने स्टार्ट करने के बाद 2 और उसके बाद जो है आप सीधा लाना है। याद रखें कि फुट हमेशा ऊपर होना चाहिए, ये फुट हमेशा ऊपर होना चाहिए। इसके बाद 3 नंबर के बाद आपने जाना है ऊपर 4 नंबर और फिर 4 नंबर के बाद सीधा जाना है, पीछे लाना है, तो ये हुक में ख़ुद ब खुद फंस जाएगी दागा। तो इसके बाद जो है अगर ये हुक नीचे होगा तो आप ये हैंडल घुमाएं नीचे की तरफ, ये ख़ुद ब खुद जो है ये ऊपर आ जाएगा। इसके बाद सीधा धागा नीचे लाएं और यहाँ छोटी सी पतरी है, इस पतरी के बैक साइड पे लानी है, इस तरह ये फंस गई। इसके बाद जो है ये धागा जो है आपने सुई में लगानी है। ऑटोमेटिक तरीका भी है इसमें और मैनुअल भी है। बहरहाल मैं मैनुअल तरीके से इसको लगाता हूँ। इसके बाद आपने जो है ये शीशा है, इसको प्रेस करना है और ये पिरकी है जो कि बहुत ज़रूरी है। पिरकी जो है आपने यहाँ पे लगानी है और ये जो कट है सेंटर में एक कट नज़र आ रहा है, इस कट में जो है ये धागा ऐसे प्रेस करना है ताकि ये इस कट से गुज़र जाए। अभी देखो ये धागा जो है थोड़ी सी सख्त हो गई है, अगर ये कट में नहीं गुजारेंगे इस कट में तो फिर ये सख्त नहीं होगी और सिलाई जो है वो ख़राब करेगी। तो ये बिल्कुल देखो ये, और ये ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए ना ज़्यादा लूज़ होना चाहिए, ये नॉर्मल होना चाहिए। बिल्कुल देखिए ये धागा नॉर्मल आ रहा है। इसके बाद जो है आपने एक हाथ से इसको पकड़ना है इसी तरीके से और एक हाथ से आपने ये बटन 2 बार प्रेस करना है। तो ये जो फुट नीचे करने के बाद ये जो पिरकी का धागा है ये ख़ुद ब खुद ऊपर उठाएगा। 2 बार प्रेस करना है। देखिए ये पिरकी का धागा ख़ुद ब खुद इसने ऊपर उठा लिया है। ये तो ऑटोमेटिक तरीका है। मैनुअल तरीका भी इसमें आप एक हाथ से धागा पकड़ लें और एक हाथ से ये हैंडल 2 बार नीचे घुमाएं तो तब ये धागा जो है खींच लेगा पिरकी का। इसके बाद आपने वापस शीशा लगाना है और इसमें ये सारे फंक्शंस है जो ये काम करेगी। ये जितने भी आपको नज़र आ रहा है ये जापानीज़ ज़ुबान है, इनके अपना अल्फ़ाबेट होगा और ये जो है अल्फ़ाबेट है ये लिखेगी और बनाएगी और ये जो है एम्ब्रॉयडरी है, ये एम्ब्रॉयडरी है, ये सब करेगी। तो देखते हैं कि ये किस तरह करती है। तो सबसे पहले ये आपने जो है बुकरम या कपड़ा जो भी रखना है, लेकिन याद रखें एम्ब्रॉयडरीज करते वक्त कपड़े के नीचे आपने बुकरम ज़रूर रखना है। और अभी सबसे पहले ये सिंपल स्टिचेस ये सिंपल स्टिच है इसकी और इसके बाद जो है आप ये पिको है, इस पिको को आप नज़दीक भी कर सकते हैं, दूर भी कर सकते हैं। अभी ये दूर है तो नज़दीक करने के लिए आपने ये बटन प्रेस करना है। देखिए ये ख़ुद ब खुद नज़दीक होता जा रहा है
और पिको का फुट लगाने के बाद आप इसको मोड़ भी सकते हैं, जो कपड़ा जो चादर या चादर को मोड़ सकते हैं आप। ये पिको है, इसको मैंने नज़दीक किया, पहले दूर थी। इसके बाद जो है आप ये ओवरलॉक है, ओवरलॉक का फुट भी लगा सकते हैं और इसी फुट से भी ओवरलॉक आप कर सकते हैं। ये देखें। इसके बाद आप ट्रिपल सिलाई करना चाहते हैं तो ट्रिपल सिलाई करें। ये ट्रिपल सिलाई है। और इस बटन को हमेशा प्रेस करना चाहिए जब आपने कोई और डिज़ाइन सेलेक्ट करनी हो। तो मैं हैंडल घुमा रहा हूँ, जो कि वो तरीका सही नहीं है। ये बटन दिया हुआ है सुई ऊपर करने के लिए। इसके बाद जो है आप काज भी कर सकते हैं। काज के लिए फिर अलग तरीका है, आप ये सेलेक्ट करेंगे, काज का फुट लगाएंगे और ये गेयर जो है इसके साथ पीछे दिया हुआ है, ये नीचे करेंगे तो जाके ये काज बनाएगा। इसके बाद जो है ये बटन प्रेस करें तो डिज़ाइनिंग जो ये सारे डिज़ाइनिंग है। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी मैंने ये डिज़ाइन करनी है तो ये ओके का बटन है, ये मैंने प्रेस किया है। और अगर मैंने कोई और डिज़ाइन सेलेक्ट करनी है, पहले फोल्डर में मैंने ये डिज़ाइन भी करनी है और इसके बाद मैंने इसमें एक ऑप्शन है सेव करने का, वो खैर दूसरे फोल्डर में है, वो बाद में बताता हूँ। ये डिज़ाइन अगर आप करना चाहते हैं, वीडियो तो बहुत बड़ी हो जाएगी क्योंकि मैं डिटेल से समझा रहा हूँ। ये देखें। अब दूसरे फोल्डर की तरफ आते हैं, थोड़ा सा वीडियो शॉर्ट करते हैं। ये ओके करता हूँ तो ये एक डिज़ाइन बनाएगा और ये ओके करता हूँ तो ये दूसरा डिज़ाइन बनाएगा। और ये देखें, अब ये दोनों डिज़ाइनिंग, अगर मैंने इसको फॉर एग्ज़ाम्पल ये मुझे नहीं पसंद, डिलीट करना है तो ये बटन है, ये डिलीट होता है। ये बटन जो है डिलीट का है। इसके अलावा आप गूगल से भी जापानीज़ टू इंग्लिश में कन्वर्ट करके आप चेक कर सकते हैं गूगल ट्रांसलेटर से। ये देखिए मिक्स कलर इसने कर लिया, डिज़ाइन कर लिया, क्योंकि मैंने इसको यहाँ पे सेव किया था। तो ये अब ये भी फोल्डर्स है। अगर मैं इस बटन को 2 बार प्रेस करता हूँ तो ये फंक्शंस अलग है, फिर प्रेस करता हूँ ये तीसरे नंबर पे ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है। अब ये नेम आ गया है, फॉर एग्ज़ाम्पल ASGHAR असगर। अब ये मैं यहाँ पे सेव करता हूँ तो ये नाम मैंने सेलेक्ट किए थे, तो ये अभी ये नाम जो है ये जितना जो भी मैंने इसमें अभी नाम दिया है ये जाके ख़ुद रुक जाएगा। देखिए ये मैंने नाम दिया है तो ये असगर जो है इसने लिख दिया है। और अभी अगर मैं कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर A B C
अगर मैं कोई डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं डिलीट कर सकता हूँ। और इसके अलावा जो है ये सारे ऑप्शंस है, बाकी जो है काम के कोई भी ऑप्शन नहीं है। और ये सारे ऑप्शंस है। ये ऑप्शन जो है ये धागा लूज़ और टाइट करने के लिए है। अगर आप धागा लूज़ करना चाहते हैं तो एक और चीज़ मैं बताऊं कि आप कैसे चेक करेंगे कि धागा लूज़ है या सख्त है। ये कटर है, इसको आप प्रेस करेंगे तो ये ख़ुद ब खुद धागे को इसने काट दिया है। आप सुई तक धागा लगाएं और फुट नीचे करें तो जो धागा आप खींचेंगे तो इससे भी जो है धागे का पता चलता है कि धागा लूज़ है या टाइट है। लेकिन वो इस मॉडल में नहीं है ये ऑप्शन। जो बाकी मशीनें हैं वो इस तरह पता चलती है, वो मैनुअल होती है। जहाँ पे मैनुअल सिस्टम दिया हुआ ये डिजिटल है, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है तीसरे नंबर पे ये कन्फर्म मुझे नहीं पता। एक तरफ जो है ये धागा लूज़ करता है और एक तरफ ये जो प्लस है ये धागा इंशाल्लाह ये टाइट करता है, और जो ये माइनस की तरफ है ये धागा लूज़ करता है। ये इसलिए दिया हुआ है धागा लूज़ और टाइट करने का ऑप्शन। ये ऑप्शन जो है पाकिस्तानी मशीनों में जो धागा पेचकश के साथ जो है नट दिया होता है उसको टाइट करते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन जो डिजिटल में वो इस तरीके से दिया हुआ है। बाकी फिरकी भरने के लिए आप इसको इस साइड पे प्रेस करें और फिरकी ये भरेगी। और अगर आपने मशीन चलानी है तो इस तरफ करें। ये ब्लैक बटन है स्क्रीन का लाइट कम और तेज़ करने के लिए है। बाकी तो ये स्पीड कम और ज़्यादा करने के लिए है। ये कटर है और ये फिरकी का धागा, ये जो फिरकी का धागा ऊपर उठाने के लिए, सुई ऊपर रखने के लिए है। ये रिवर्स है, अगर आप सिंपल स्टिच कर रहे हैं तो आप इसको प्रेस करें, ये रिवर्स पे वापस जाएगी। ये मशीन है, किसी भाई ने अगर ऑर्डर करनी है तो वो ऑर्डर कर सकते हैं। और पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी अवेलेबल है और कहीं भी चाहिए तो मिल सकती है ये मशीन है और ये कंडीशन है। सिर्फ एक चीज़ जो है ये इसका जो स्क्रीन होता है, स्क्रीन जो है वो ऑन करते वक्त पता चलता है, उसके बाद जो है फिर वो इसी तरह रहता है जिस तरह ये शो हो रहा है। ये हर मशीन में इस मॉडल में, सिर्फ इस मॉडल में ये इशू आता है। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।